केएलएस क्लाउड की सभी व्यूअर्स से निवेदन है कि सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कीजिए। देखते रहिए केएलएस क्लाउड। नमस्कार दोस्तों, केएलएस क्लाउड में आपका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं सब? मेरा लैपटॉप जो है 5-6 दिन पहले खराब हो चुका है। ये है उसका इंटरनल हार्ड डिस्क, मैंने उसको निकाल लिया है। सो दोस्तों, आपसे भी मेरा एक सजेशन है कि जब भी आपका लैपटॉप खराब हो, आप उसको दुकान में दे तो ये हार्ड डिस्क जरूर निकाल ले, क्योंकि इसके अंदर हो सकता है आपका पर्सनल चीजें हैं, जैसे कि मेरे बहुत सारे डेटा है इसके अंदर। तो वो डेटा मैं नहीं चाहता था कि किसी और के हाथ लगे या फिर कोई किसी और के एक्सेसिबल हो, तो ये हार्ड डिस्क को मैंने निकाल लिया। आपको आप देख सकते हैं ये लैपटॉप का जो फ्रेम है उसका अंदर लगा हुआ है। ओके, तो इसके निकाल के मैं क्या करूंगा, इसका डेटा मैं जरूर यूज करना चाहूंगा। अभी जब तक मेरा लैपटॉप ना आ जाए, मैं दूसरा मेरा जो पुराना लैपटॉप है उसके जरिए मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए वीडियो बना सकूं, क्योंकि विदाउट लैपटॉप जो एडिटिंग का ट्यूटोरियल है वो खत्म नहीं हो पाएगा। तो इसको मैंने निकाला है, इसको मैं कनेक्ट करूंगा दूसरा कंप्यूटर के साथ एज एन एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। ओके, उसके लिए क्या जरूरत पड़ेगा? आपको जरूरत पड़ेगा ये है एक USB SATA स्लॉट। मतलब इसके अंदर आप इंटरनल हार्ड डिस्क को डाल के USB के दौर पे आप एक कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हो। ओके, देखिए ये टेराबाइट का है, ये 3 TB तक के ये टेस्टेड है। 3 TB तक आप कोई भी 2.5 इंच का SATA जो है वो लगा सकते हैं कंप्यूटर के साथ। ओके, USB 2.0 कनेक्टर है यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे विंडोज एंड मैक ओएस दोनों में ये काम करता है, विंडोज एंड मैक ओएस। ओके, तो देखिए इसके अंदर मैं दिखाता हूँ क्या क्या है इसका। देखिए ऑनलाइन मैं इसका लिंक दे दूंगा आपको, अगर आपको चाहिए तो आप ऑनलाइन इसका ऑर्डर कर सकते हैं या फिर लोकल मार्केट से भी दे सकते हैं। ये आपका 350 से 400 रुपए में आ जाएंगे। ओके, तो देखिए अंदर क्या है इसका। देखिए यह डेटा ट्रांसफर रेट जो है लगभग 480 MBPS तक देता है ये। ओके, देखिए देखते हैं अंदर क्या है। मैं दिखाता हूँ आपको अंदर क्या। देखिए इसका अंदर पैकेट में और कुछ है नहीं, पैकेट में अंदर रखता हूँ। तो ये हो गया केस इसका। ये केस देखिए, ये तो बहुत ही लाइट वेट एक एल्यूमिनियम का केस होता है। ये टेराबाइट का USB 2.0 SATA स्लॉट, और ये जो है ये होता है कनेक्टर इसका। ओके, देखिए यहाँ पे कुछ सर्किट दिखेगा आपको, एक LED लाइट दिखेगा जो कनेक्शन होने पर जलेगा। ओके, और ये यहाँ पे इसके साथ कनेक्ट हो जाता है। ओके, और ये पूरा चीज जो है इसका अंदर चला जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कनेक्ट करें। मैं कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करके तो आपको दिखा नहीं सकता हूँ, क्योंकि कंप्यूटर मेरे पास है नहीं। इसके साथ एक तार आता है USB to USB। यहाँ पे 2 नट्स दिए हुए हैं ताकि इसको अच्छी तरह कनेक्ट किया जा सके। और यहाँ इसी पैकेट के साथ देखिए एक स्क्रू ड्राइवर भी आता है। ओके, तो इस स्क्रू ड्राइवर से मैं सबसे पहले मैं ये जो है इसको डिस्कनेक्ट करूंगा। ये फ्रेम को, कंप्यूटर का फ्रेम जो है उसको मैं डिस्कनेक्ट करूंगा। ओके, ये चारों कॉर्नर में 4 देखिए स्क्रूज रहता है फ्रेम के साथ। तो वो स्क्रूज आप खोल लेंगे तो ये फ्रेम देखिए अब अलग हो जाएगा और मेरा इंटरनल हार्ड डिस्क जो है वो निकल जाएगा। देखिए इसे। ओके, ये हो गया। देखिए ये 500 GB का, ये देखिए ये कुछ 500 GB का HDD है। ओके, तो अब ये जो है ये ऐसे कनेक्ट हो जाएगा। देखिए इसके साथ ये कनेक्ट हो जाएगा कुछ ऐसे, कुछ ये देखिए ये हो गया कनेक्ट। ओके, ये कनेक्ट होने के बाद आप क्या करेंगे, ये जो केस है ये केस में ये चला जाएगा। ये देखिए ये एक बॉक्स जैसा है, जैसे कि मैंने बताया मेटल है, एल्यूमिनियम है, और इसके अंदर ये चला जाएगा ऐसे। ओके, ये कुछ ऐसे चला जाएगा। देखिए कुछ ऐसे चला जाएगा। और देखिए यहाँ पे इसमें 2 नट्स दिए हुए हैं, 2 स्क्रूज दिए हुए हैं। ये 2 स्क्रू एक यहाँ लगेगा, एक यहाँ लगेगा और एक
यहाँ लगे, ये दोनों तरफ से 2 स्क्रू लग जाएंगे, देखिए अच्छी तरह फिट हो गया। दोनों तरफ से ये स्क्रू लग जाएंगे तो ये टाइट भी हो जाएंगे। और फिर आपको ये स्क्रूस यहाँ से लगा के, ये जो यूएसबी कनेक्टर यहाँ से लगेगा आपका कंप्यूटर में, ये कनेक्शन हो जाएगा। तो आपका हार्ड डिस्क में जो भी डेटा सेव था वो आप फिर से दूसरा कंप्यूटर में डाल सकते हैं एज एन एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। इसको आप एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस के जैसा आप यूज कर सकते हो। ओके गाइस, तो मैं इसको डालूंगा, मेरा शायद मैं अपना पुराना लैपटॉप को यूज कर पाऊँ, देखते हैं, वो काफी पुराना लैपटॉप है। ओके, तो देखते हैं कितना दूर तक मैं वीडियो ये जो है एडिट कर सकता हूँ फिलहाल। तो देखिए, आपको इसको, ये अगर आपको अच्छा लगा है तो मेरा डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ रहेगा, आप भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लिंक में जाके खरीद सकते हैं या फिर आप लोकल मार्केट से भी देख सकते हैं इसको। ओके, ये देखिए कंप्लीटली कॉम्पैक्ट फ्री कनेक्शन हो गया। ओके, कंप्लीटली ये बॉक्स में चला गया और ये मेटल बॉक्स है तो ये सेफ भी रहेगा। ओके ओके गाइस, तो आज के लिए इतना ही। आई होप कि मेरा जो लैपटॉप है वो 1 हफ्ता के अंदर ठीक हो जाएगा। उसके बाद अगर नहीं होता है तो मुझे नया लैपटॉप लेना पड़ेगा, जाहिर है। तो उसके बाद मैं कोशिश करूंगा जितना रेगुलरली हो सके आपके सामने वीडियो पेश करूं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।